नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों। मैं हूं प्राध्यापक डॉक्टर राजेंद्र रघुवीर देशपांडे फ्रॉम पुणे, महाराष्ट्र स्टेट, इंडिया। मैं आप सबका मेरा आयुर्वेदा एकेडमी यूट्यूब चैनल में सहर्ष स्वागत करता हूं। आज का लेक्चर एक बढ़िया होने वाला है क्योंकि आज के दिन हम ऐसे कुछ प्रॉब्लम लेकर आपके सामने आए हैं कि जिसके ऊपर लोगों का सोच ऐसी रहती है कि डॉक्टर साहब ये देखो मेरे को इतनी दिन से खांसी चल रही है, कुछ इलाज नहीं बन रहा है। मैं एलोपैथिक का एंटीबायोटिक ले चुका हूं, अभी आयुर्वेदिक भी सीतोपलादी चूर्ण वगैरह ले रहा हूं, फिलहाल खांसी कम नहीं हो रही है। क्या मतलब है इसका? आप क्या उसकी कुछ ज्यादा खास जांच जांच कर सकते हैं? तो जब ऐसी क्वेश्चंस पैदा होते हैं कि जो हमारी खांसी होती है या एनीमिक कंडीशन होती है, तो हमें पता नहीं चलता कि कब और कौन सी तरह की उसकी जांच करनी चाहिए, उसका तपास करना चाहिए, उसके लिए कुछ इन्वेस्टिगेशंस करने की जरूरत है या नहीं है। ये बातें हमें पता नहीं चलती। तो डॉक्टर देशपांडे की अभी ये कोशिश चल रही है कि जब हमारे साथ स्टूडेंट्स तो पढ़ रहे हैं, मानो तो ये सब्जेक्ट जो है हमारा, तो रोग निदान विकृति विज्ञान नाम का जो सब्जेक्ट है, थर्ड ईयर बीएमएस वाले स्टूडेंट्स के लिए ये बहुत ही उपयुक्त ऐसी तरीके का लेक्चर है, जहां पर मैंने ऊपर ही लिख दिया है, आप पढ़ सकते हैं कि रोग निदान लेक्चर में ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि एक्सप्लेन द इन्वेस्टिगेशंस ऑफ कफ। कफ को हमारी आयुर्वेद की परिभाषा में कास ऐसा शब्द है। कास का मतलब ये खांसी। खांसी को आयुर्वेद में कास, यहां पर देख रहे हैं ना, कास कहते हैं। तो मॉडर्न लैंग्वेज में उसे कफ कहते हैं, ठीक है। सूखी खांसी हो सकती है, बलगम वाली खांसी हो सकती है, जो भी है। और दूसरा एक क्वेश्चन हमारी स्टूडेंट्स के लिए आ जाता है कि एक्सप्लेन द इन्वेस्टिगेशंस ऑफ एनीमिया। एनीमिया को हमारी आयुर्वेद में पांडु नाम से जाना जाता है। तो ये पांडु व्याधि का निदान करने के लिए, खांसी का निदान करने के लिए कौन सी जांच तपास किया जा सकता है? डॉक्टर लोग तो तपास करते ही है। इसीलिए मैं आपको शुरुआत में कहना कहना चाहता हूं कि दो तरीके के तपास होते हैं। एक तो होता है तपास जो हमारे फैमिली फिजिशियन जो है, हमारी उसकी जो डिस्पेंसरी होती है, क्लिनिक होता है, वहां पर आप जाते हैं, हमारे पास डॉक्टर पेशेंट आते हैं, तो हम क्या करते हैं, उसकी सब जांच पहचान, उसको नाम पहचान पूछते हैं, कहाँ रहते हो आप, क्या व्यवसाय है आपका, कब कितने दिनों से ये खांसी चल रही है, किस तरह की खांसी है, कुछ और कुछ तकलीफ है क्या, बुखार आता है क्या, वगैरह वगैरह वगैरह। और उसके साथ साथ हम उसकी अलग तरीके से क्लिनिकल एग्जामिनेशन करते हैं। क्लिनिकल एग्जामिनेशन का मतलब होता है हमारे सामने पेशेंट है और हम उसके तपास कर रहे हैं। जैसे कि उसमें इंस्पेक्शन नाम की एक परीक्षा होती है, सिर्फ आंखों से देखकर हम कुछ चीजें जान लेते हैं। जैसे कि हमारी एक सामने पेशेंट खड़ा है, उसको खांसी आ रही है और हमें लग रहा है कि उसका जो छाती का सीने का आकार है वो ज्यादा ऐसा बढ़ गया है, आगे चलकर आ गया, जिसका बोलते हैं ना कि डायमीटर्स होते हैं हमारे सीने के, एक एंटेरो पोस्टीरियर है और एक ट्रांसवर्स वाला है। तो एंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर जो है ना ऐसा बल्जिंग हो रहा है, जैसे कि पीजियन की सीना रहता है, पीजियन की चेस्ट होती है ना, उसी तरह की। तो उसे नाम दिया है कि पीजियन चेस्ट। तो ये पीजियन चेस्ट देखकर ही हमें पता चलता है कि हमारे सामने वाला पेशेंट को ब्रोंकियल अस्थमा, दमे की शिकायत है। समझ में आएगी बात? तो सिर्फ देखने से, तो उसको बोलते हैं इंस्पेक्शन। कभी कभार ऐसा पेशेंट आता है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक मसल होता है, स्नायु होता है, हाँ? तो यहाँ पर भी हो सकता है, दोनों साइड पर होता है। तो जब पेशेंट आता है, या आवाज आ रही है और उसके साथ साथ यहाँ का जो स्नायु है वो ज्यादा ऐसा उसमें स्ट्रेच और तनाव हमें दिख रहा है। तो ये जो स्नायु है, नॉर्मल जब हमारा श्वसन चल रहा है, रेस्पिरेशन चल रहा है, तो वो उठकर खड़ा नहीं होता वो स्नायु। जब ज्यादा उसको दमे की शिकायत बढ़ गई है, नॉर्मली हमारी जो रेस्पिरेटरी रेट है कितना होता है भैया, 14 से 15 होता है प्रति मिनट। तो ये जब 30 तक जाएगा, उसकी सांस फूल जाएगी, तो ये वाले जो मसल्स है वो एक्टिवेट हो जाते हैं, उनको कार्य करने को मतलब जरूरत पड़ती है। तो वो मसल की एक्शन देखकर ही हमारी जैसे डॉक्टर लोगों को पता होता है कि मेरे सामने वाला जिसको सांस सांस फूल रही है वो पेशेंट दमे वाला है। तो इसको बोलते हैं, सिर्फ हमारी आंखों से देखने से ही कुछ चीजें मालूम हो जाती है। तो उसको दर्शन बोलते हैं आयुर्वेद में, मॉडर्न में इंस्पेक्शन बोलते हैं। उसके बाद हम बोलते हैं भैया बैठिए बैठिए, आराम आराम से बैठिए, नहीं तो यहाँ पर ये हमारी जो टेबल है उसके ऊपर लेट जाइए, है? तो लेटने के बाद हम थोड़ा सा हमारे हाथ जो है थोड़ा सा ऐसा वार्म करके उसके यहाँ यहाँ वहां देखते हैं, तो उसको बोलते हैं पाल्पेशन। उसके साथ
परकशन नाम की एक तपास होता है, जहां पर हम ऐसे टैपिंग करते हैं ना हमारे हाथों से, तो उससे पता चलता है कि अंदर वाले जो फेफड़े हैं उसमें हवा भरी हुई है या कुछ जल है, फ्लूइड उसमें अंदर है, या कुछ ट्यूमर जैसा है। तो उससे क्या हो जाता है, ये जो हमारी आवाज आती है ना उसमें फर्क गिरता है, तो उसको बोलते हैं परकशन। और एक होता है हमारे डॉक्टर लोगों का, तो आपको पता है स्टेथोस्कोप बोलते हैं ना, स्टेथोस्कोप। वो स्टेथोस्कोप लगाकर भी हम सांस की डिफरेंट जो तरीके मतलब प्रकार होते हैं उसका ज्ञान हमें हो जाता है। जैसे कि विसलिंग साउंड है, यह स्टेथोस्कोप लगाने से हमें कुछ पूछने की जरूरत नहीं होती। हम बोलते कि आपको कितने दिन से अस्थमा की शिकायत है, तो वो अचरज में पड़ जाता है, अरे डॉक्टर साहब को कुछ बिना पूछे स्टेथोस्कोप लगा दिया, डायग्नोसिस कर दिया उन्होंने। तो उसका मतलब होता है ऑस्कल्टेशन के द्वारा बहुत सारी चीजों का हमें मालूमात हो जाती है, ठीक है। तो ये जो क्लिनिक है, ये जो डिस्पेंसरी में जो एग्जामिनेशन हम करते हैं, उसी के सब वीडियो मेरे मोबाइल ऐप पर भी मौजूद है। आयुर्वेदा एकेडमी करके मेरा मोबाइल ऐप है, उसकी लिंक किसी को चाहिए तो मैं भेज सकता हूँ, नहीं तो मैं ये डिस्क्रिप्शन में भी दे सकता हूँ। तो एक क्लिनिकल एग्जामिनेशन का जो प्रोग्राम है हमारा है, तो सब के सब कैसी एग्जाम करनी है, रेस्पिरेटरी सिस्टम का क्लिनिकल एग्जामिनेशन कैसे करना है, नर्वस सिस्टम का एग्जामिनेशन कैसे तपास कैसा करना है, डिस्पेंसरी में हम क्या करने वाले हैं, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम है, हमारी पल्स कैसी देखी जाती है, सब के सब वीडियोस उसके अंदर मौजूद है, आप उसका लाभ उठा सकते हैं। ठीक है, किसी को चाहिए तो मेरे को जरूर व्हाट्सएप कर दीजिए। अभी ये बात थोड़ी अलग चल रही है, अभी ये बात थोड़ी अलग चल रही है। क्या चल रही है सर? ये ऐसी चल रही है कि क्लिनिकल एग्जामिनेशन के द्वारा जो भी हमारा निदान होता है, जो भी हमारा डायग्नोसिस होता है, उसको हम कहते हैं कि प्रोविजनल डायग्नोसिस है, और उसी के हिसाब से हम दवा पानी भी करते हैं। बहुत सारे लोगों को एक 3-4 दिन में, 5-6 दिन में बिल्कुल आराम मिल जाता है, ठीक है, खांसी कम हो जाती है, हिमोग्लोबिन की मात्रा धीरे धीरे बढ़ने लगती है। फिर कई कबार ऐसा होता है कि सिर्फ इससे आराम नहीं गिरता, तो ये आराम नहीं गिरता तो हमें आशंका आती है, अरे इसका कोई अलग वजह है क्या, क्यों नहीं ठीक ठाक हो रहा है। तो इसी के लिए हम क्या करते हैं कि उसको पेशेंट को बोलते हैं, भैया अभी कुछ जांच करनी पड़ेगी, अब आपका खून चेक करना पड़ेगा, आपका एक्सरे निकालना, फोटो निकालना पड़ेगा सीने का, फेफड़े के फोटो देखेंगे हम। हाँ, तो ऐसी जो भी चीजें हैं वो ज्यादा करवाते हैं। कई लोगों को ऐसा लगता है कि ये डॉक्टर साहब खामखा हमें खर्चे में डाल रहे हैं, ये करो वो करो ऐसा करो, पता नहीं क्यों करवाते हैं, क्योंकि डॉक्टर लोगों को इतना टाइम भी नहीं होता कि वो बता सके कैसा करना है, कितना, किसका क्या करना है, किस लिए हम कर रहे हैं। तो इसी के लिए हमारे साथ जो है ना, आप अभी इस वीडियो में पूरी की पूरी आपको जानकारी दी जाएगी कि ये तपास किस लिए किया जाता है, कैसे किया जाता है, किन पेशेंट के लिए किया जाता है, ठीक है। तो इसकी हम जान पहचान आपको बता देंगे। 1-2 मिनट के लिए थोड़ा सा मैं एक पॉज ले रहा हूं भैया, थोड़ा सा पॉज लेने की मैं। तो अभी देखिए कि खांसी की हमें जांच करवानी, ठीक है। तो पहला उसका नंबर आता है तपास करने का, वो चेस्ट एक्सरे है। हाँ, छाती का फोटो निकालने के लिए हम कहते हैं। ये जो टेस्ट है वो करवाते समय कुछ भी तकलीफ नहीं होती आपको, पेनलेस है ये। हाँ, यहाँ पर देखिए, अभी मार्क कर देता हूं, तो आप क्या पढ़ना चाहते हैं देखिए यहाँ पर, ठीक है। तो इसके द्वारा हमारी फेफड़े की जो भी प्रॉब्लम है वो हमें तुरंत मालूम होती है। टेक्स्ट एक्सरे करवाने का ऐसा फायदा होता है कि जब हमारी खांसी नॉर्मल, हमारी एंटीबायोटिक देने की बाद भी, चाहे वो एजिथ्रोमाइसिन दे दो, चाहे वो एमॉक्सिसिलिन दे दो, हमारी खांसी कम नहीं हो रही है। और हमें डॉक्टर लोगों को भी लगता है कि क्या वजह है, ये खांसी कम क्यों नहीं हो रही है। तो इसीलिए जब भी ट्यूबरक्लोसिस जैसी बीमारी होती है, जहां पर आपको 2-3 महीने से आपका वजन घट रहा है, आपको खांसी आ रही है, इवनिंग राइज ऑफ टेम्परेचर बोलते हैं, शाम को ज्यादा थकान महसूस होती है, हाँ, तो ये सब शिकायत के हमारा अंदाजा होता है कि ऐसा हो सकता है कि आपको फेफड़े का क्षय रोग, ट्यूबरक्लोसिस हो गया है। उसका 100% डायग्नोसिस हम एक्सरे निकालने के बाद उसमें हमें कैविटी दिखती है। हाँ, ट्यूबरक्लोसिस में कई कबार क्या होता है, ट्यूबरक्लोसिस की वजह से हमारी फेफड़े के जो आवरण है उसमें पानी जमा हो जाता है, उसको बोलते हैं प्लूरसी। और प्लूरसी का सबसे बढ़िया कारण है ये क्षय के जंतु, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। बच्चों लोगों को या बड़े को भी या बूढ़े को में न्यूमोनिया नाम का एक बीमारी होती है, जहां पर सूजन आ जाती है, फेफड़े के जो सेल्स है, लंग सेल्स है, पेरेन्काइमा, उसको सूजन आ जाती है, तो उसको न्यूमोनाइटिस या न्यूमोनिया बोलते हैं। उसमें क्या दिखाई देता है, एक उसका व्हाइट पैच
either right side or the left side of the lung, you will get a white opaque. हमारी नॉर्मली क्या होता है प्राकृतिक ढंग से, यहाँ पर एयर है ना, एयर का एक्सचेंज चल रहा है, O2 CO2 रहते हैं ना, तो उसको बजाय वो पूरा का पूरा फेफड़े का हिस्सा जो है वो निकामी हो जाता है, तो उसी की वजह से वो ट्रांसपेरेंट के बजाय ओपेक हो जाता है, व्हाइट शेडो दिखाई देती है, उसको हम पैच बोलते हैं, निमोनिया का पैच दिख रहा है। उसके बाद आता है एम्फीजीमा। हाँ, एम्फीजीमा का मतलब ऐसा होता है कि जो एल्वियोला होते हैं ना, छोटे छोटे बैग्स हमारे यहाँ, कि जिसके द्वारा हमारी O2 CO2 का ऑक्सीजन इंटरेक्शन चलता है, तो वो एम्फीजीमा में ये एल्वियोला के जो वॉल्स होते हैं वो फट जाते हैं। हाँ, तो उसके द्वारा पूरा का पूरा सरफेस एरिया जो है सांस लेने में बिल्कुल तकलीफ हो जाती है, तो उस बीमारी को बोलते हैं एम्फीजीमा। ठीक है, आगे चलकर कई कई हृदय की बीमारी होती है और उसी की वजह से खांसी शुरुआत हो जाती है, तो उसको बोलते हैं कंजेस्टिव हार्ट फेल्यूर। तो इसकी भी एक टिपिकल शैडो हार्ट की जो है वो हमारी एक्सरे में दिखाई देती है। और सबसे महत्वपूर्ण जो है वो लंग कैंसर। लंग कैंसर का जो ट्यूमर का एक शैडो होता है राइट और लेफ्ट साइड या लोकलाइज्ड होता है, उसका भी ज्ञान हमें चेस्ट से द्वारा मालूमात पड़ जाता है। फिलहाल एक महत्वपूर्ण चीज मैं आपको बताना चाहता हूं कि ब्रोंकियल अस्थमा का निदान चेस्ट एक्सरे से कभी भी नहीं किया जाता। ब्रोंकियल अस्थमा दमे का जो डायग्नोसिस है वो ज्यादातर हम जो क्लिनिकल एग्जामिनेशन करवाते हैं उसमें जो टिपिकल विस्लिंग साउंड आ जाता है, और पेशेंट की जब हम इतिहास हिस्ट्री पूछते हैं कि एलर्जी है क्या, कौन सी एलर्जी है, आपके पिताजी का, चाचा जी को किसी को ये दमे की शिकायत थी का, उसी के द्वारा ज्यादातर ये दमे की शिकायत का डायग्नोसिस हो जाता है। एक्सरे के द्वारा हम ऐसा मतलब जान लेते हैं कि उसमें दमे की शिकायत जो हो रही है सिर्फ ब्रोंकियल अस्थमा की वजह से है, उसका कारण हार्ट नहीं है, उसका कारण टीबी नहीं है, उसका कारण एम्फीजिमा नहीं है। तो अलग सारी जो मतलब शक्यता है, पॉसिबिलिटीज है, वो निकाल देने के लिए हम एक्सरे करवाते हैं। ब्रोंकियल अस्थमा का सही रूप से डायग्नोसिस क्लिनिकल होता है। तो आप बोलेंगे सिर्फ मेरे को दमे की शिकायत थी, भी डॉक्टर ने बोला एक्सरे करवा, क्यों करवाना चाहिए था? तो उसको बोलते हैं डायग्नोसिस ऑफ एक्सक्लूजन। मतलब बाकी के सब बीमारियां आपने निकाल दी, उसकी आशंका जो होती वो निकाल दी पूरी की पूरी, और फाइनली डायग्नोसिस क्या कर दिया क्लिनिकल से, ये ब्रोंकियल अस्थमा का पेशेंट। तो ये चेस्ट एक्सरे वाली बात हो गई। अभी आगे चलते हैं, उसको बोलते हैं सीटी स्कैन। ये जो है ना, नए नए इन्वेस्टिगेशन खोज है, उसके थोड़े से महंगे होते हैं। मतलब एक्सरे से सीटी स्कैन महंगा है, सीटी स्कैन से एमआरआई महंगा है, फिर उसकी जरूरत कभी कभार पड़ सकती है, ऐसा नहीं कि हर वक्त हम सीटी स्कैन या एमआरआई करवाएंगे। ठीक है, तो उसके उसमें क्या करते हैं कि सीटी स्कैन इज ए डिटेल्ड एक्सरे, क्रॉस सेक्शन दिए जाते हैं, छोटे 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 हमारी फेफड़े के टुकड़े में से कुछ अंदर झांक कर वो एक्सरे किरण जो है वो देख लेते हैं कि कुछ तकलीफ है क्या, कुछ पैथोलॉजी है क्या, विकृति है क्या, देख लेते हैं। हा? तो दिस कंडीशन जो है उसकी जानकारी सीटी स्कैन की जरूरत पल्मोनरी एम्बोलिज्म में हो जाती है। एम्बोलिज्म का मतलब होता है रक्त की गुठली, और रक्त की गुठली भी दो प्रकार की होती है। एक को बोलते हैं एक पर चिपक गई उधर ही रह गई, तो उसको बोलते हैं थ्रोम्बोसिस, रक्त की गुठली है। दूसरी रक्त की गुठली होती है क्लॉट, वो मूविंग होता है, रक्त के द्वारा संचारित होता है। कभी कभार ब्रेन में जाएगा तो हमें पैरालिसिस का अटैक आ जाएगा, हार्ट में जाएगी तो हार्ट बंद पड़ जाएगा, किडनी में जाएगा तो किडनी फेल हो जाएगी। पल्मोनरी मतलब लंग्स में गया, फेफड़े में गया वो गुठली, रक्त की गुठली, तो श्वास बंद हो जाएगा, आदमी मर जाएगा। ठीक है, तो ये पल्मोनरी एम्बोलिज्म की जो शिकायत है वो ढूंढने के लिए एक्सरे से नहीं निकाल सकेंगे हम, एक्सरे से द्वारा एम्बोलिज्म का डायग्नोसिस नहीं हो सकता, सीटी स्कैन के द्वारा हो सकता है। और लंग कैंसर का भी अच्छी तरह से और छानबीन करनी होगी तो सीटी स्कैन इज अ मोर इंपॉर्टेंट। सीटी स्कैन का और एक महत्वपूर्ण है, उसके द्वारा हम ब्रोंकिएक्टेसिस नाम की एक बीमारी होती है। हाँ, आपके कई लोग पेशेंट होंगे ब्रोंकिएक्टेसिस, उसमें पेशेंट के जो एल्वियोला है वो इतने बड़े हो जाते, इतने बड़े हो जाते हैं ना कि उसके द्वारा इतना कफ, इतना इतना भरपेट मात्रा में कफ जमा हो जाता है, और वो सुबह सुबह वो पेशेंट को इतना कफ बलगम बाहर निकलता है कि पूछो मत, बहुत मात्रा में कफ निकलता है, बहुत मात्रा में। और उसमें भी सांस फूल जाता है, चलने पर मतलब सांस फूल जाना, चलने के टाइम, बसने के बैठने पर भी सांस की तकलीफ हो जाना। तो ये सब जो है ना फेफड़े की तकलीफें हैं, जैसे कि ये क्रॉनिक होते हैं। हाँ, मतलब मानो कि न्यूमोनिया हो गया, ये कैसे हो गया, अभी 2-4 दिन में बुखार
बहुत बुखार आ गया और उसको सांस लेने में तकलीफ हो रही है, खांसी आ रही है, सीने में दर्द हो रहा है, न्यूमोनिया हो गया। फिर ट्यूबरक्लोसिस कैसे है, क्रॉनिक है, 2 महीने से चल रही है, 3 महीने से चल रही है। इसी तरह ये एम्फीजिमा की शिकायत, अस्थमा की शिकायत, ब्रोंकिएक्टेसिस की शिकायत महीनों महीने चलती है, सालों साल चलती है। ठीक है, ये एक दो 2-3 दिन की बात नहीं होती। कैंसर भी धीरे धीरे अटैक कर सकता है, वो जो ट्यूमर होता है वो धीरे धीरे बढ़ता है, और जब ज्यादा हो जाता है तो हमारा सामने आ जाता है कि इसको कैंसर हो गया है। ठीक है, आगे चलते हैं। ये देखिए, अभी की एक शिकायत है एमआरआई। एमआरआई करते हैं हम। एमआरआई में देखिए मैग्नेटिक है, मैग्नेटिक फील्ड्स का इस्तेमाल किया जाता है और रेडियो वेव्स होते हैं, उसके द्वारा हमारी जो ऑर्गन्स अंदर वाले हैं उसकी एक प्रतिमा स्क्रीन के ऊपर आ जाती है। इसका उपयोग भी हम ज्यादातर, ये ट्यूमर्स होते हैं, ग्रंथि होती है, उसका निदान करने के लिए, कुछ इन्फेक्शंस होंगे अंदर तो उसके कैसे बिगड़ गया है पूरा फेफड़े का स्ट्रक्चर वो हमें पता चलता है। इन्फ्लोमेशन है वहां पर, ब्रोंकाइटिस है या ब्रोंकिएक्टेसिस है, हाँ, तो ये सब इन्फ्लेमेशन की बातें भी एमआरआई में हमें पता चलती है। जरा ज्यादा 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 बोलते हैं ना, एक्सपर्टाइज हो जाता है हमारा डायग्नोसिस का, परफेक्शन, हाँ, बहुत मतलब तेजी से हम डायग्नोसिस कर सकते हैं कि ये एग्जैक्टली क्या है करके। ठीक है, आगे चलते हैं। सिर्फ ये इमेजिंग टेक्निक नहीं रहती, कभी कभार हमकी खून की जांच भी ये फायदेमंद होती है। खून की जांच ये इतना महंगी नहीं होती, जैसे हम हिमोग्राम और ईएसआर नाम की एक टेस्ट होती है। हिमोग्राम में ज्यादातर क्या करते हैं, हिमोग्लोबिन देखते हैं, रेड ब्लड सेल रक्त कण पेशी देखते हैं, ल्यूकोसाइट मतलब व्हाइट ब्लड सेल्स होते हैं ना, वो देखते हैं। तो ये देखिए, जब हमारी सफेद पेशी है ना, व्हाइट ब्लड सेल, उसको हम बोलते हैं सोल्जर्स। जब भी कभी इंफेक्शन हो जाते हैं तो उसको फाइटिंग कौन करेगा, तो हमारे शरीर के अंदर जो रक्त में सफेद पेशी है, व्हाइट ब्लड सेल्स है, उनको सोल्जर्स कहते हैं और उनके द्वारा वो निकाल दिया जाता है इन्फेक्शन। तो जब भी इन्फेक्शन आपको रहेगा, खांसियां और तीव्र बुखार है, तो ये हमें पता चलेगा कि ल्यूकोसाइटोसिस काउंट जो है ना, सफेद पेशी कितना मात्रा में होता है, तो 4 4 to 11,000। जब ये ज्यादा 15,000 हो गया है, 20,000 हो गया है, 25,000 पर क्यूबिक एमएम हो गया, तो जैसी जैसी उसकी मात्रा बढ़ेगी तो पता चलेगा कि ये माइल्ड इन्फेक्शन है, मॉडरेट इन्फेक्शन है, बहुत ज्यादा सीवियर इन्फेक्शन है। ये डब्ल्यूबीसी काउंट देखकर हमें पता चलता है। ठीक है, इसमें न्यूट्रोफिल काउंट बढ़ गया, वो जो नॉर्मली 60-65 होता है उसका 80 हो गया परसेंट, तो हमें मानते हैं कि ये एक्यूट इन्फेक्शन है, मतलब एक 2-4 दिन हफ्ते भर का इन्फेक्शन है। कभी कभार न्यूट्रोफिल ठीक ठाक होते हैं, लिम्फोसाइट काउंट जो है सफेद पेशी का एक प्रकार होता है वो बढ़ जाता है, तो लिम्फोसाइट बढ़ जाने से हमें पता चलता है कि कोई क्रॉनिक बीमारी है, ये महीनों से चलते या आई कुछ बीमारियां हैं जैसे कि ट्यूबरक्लोसिस है। ठीक है, एक पेशी उसमें होते हैं व्हाइट ब्लड सेल्स में कि जिसका नाम है इओसिनोफिल काउंट। तो इओसिनोफिल का एक स्पेशलिटी ऐसी है कि ये पेशी सिर्फ एलर्जिक कंडीशन में बढ़ते हैं। तो इओसिनोफिल का काउंट नॉर्मली 5 होता है, उससे बढ़ गया 7, 10, 15 हो गए इओसिनोफिल के सेल्स, तो हमें पता चलता है कि खांसी जो है उसकी वजह कुछ ना कुछ तो एलर्जी है, चाहे वो अन्न पदार्थ की है, चाहे वो डस्ट की हो, चाहे वो सेंट की हो, एलर्जी की वजह से ये खांसी आ रही है। तो ये कम करने के लिए हम एंटी एलर्जिक दवा पानी करनी चाहिए। ठीक है ना, उसके साथ साथ कई कबार इओसिनोफिल काउंट ज्यादा मात्रा में जब बढ़ जाता है तो उसको बोलते हैं ट्रॉपिकल इओसिनोफिलिया। और ऐसी बात है ना कि ट्रॉपिकल इओसिनोफिलिया में मॉडर्न पैथी में एक खास टैबलेट है, उसका नाम है हेट्राजान, कार्बामेजिपाइन बोलते हैं। तो हेट्राजान टैबलेट लेने के बाद ये तुरंत कम हो जाएगा। तो मेरा कहने का मतलब ये था अभी कि निदान पक्का है, 100% उसका ट्रीटमेंट सक्सेसफुल हो जाएगी। जब डॉक्टर लोग अंदाजा बनाकर कुछ ट्रीटमेंट देंगे, अभी ये देकर देखेंगे, ये एंटीबायोटिक देंगे, बाद में एंटी एलर्जिक देंगे, बाद में एंटी इन्फ्लेमेटरी देंगे, उससे काम नहीं चलेगा। हमारा निदान परफेक्ट हो जाए तो हमारी ट्रीटमेंट भी बहुत अच्छी तरह से काम कर सकती है। इसीलिए हम इन्वेस्टिगेशन करते हैं, आपको खर्चा पानी बढ़ाने के लिए इन्वेस्टिगेशन नहीं करते। तो आज की वीडियो देखकर ये आपको मन में मतलब बिल्कुल श्योर होना चाहिए, खातिर होना चाहिए कि नहीं, डॉक्टर साहब जो कर रहे हैं वो अच्छी तरह से हमारी डायग्नोसिस अच्छी होने के लिए सब चीजें कर रहे हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। ये देखिए, ये सारे खून की जांच है, ये सारे टेस्ट बोलते हैं उसके लिए। ठीक है, उसमें क्या करते हैं कि एरिथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट, ये तपास करते समय आपको फास्टिंग जाना पड़ेगा, कम से कम रात को 8-9 बजे खाना खाना, सुबह 9 बजे तक कुछ खाना नहीं खाना। पानी पी सकते हैं आप, बिल्कुल पी सकते हैं, फिर सुबह उठकर चाय कॉफी ले ली या ब्रेड मस्का खा लिया, कुछ नहीं करना आपको। ठीक है, ब्रेकफास्ट नहीं करना, खाली पेट जाना है। खाली पेट जाने से इसका रिजल्ट जो आता है वो अच्छा आ जाता है,
करेक्ट आ जाता है, नहीं तो गलत गलत हो सकता है, आपका पैसा खर्च हो जाएगा और रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा। तो ये सार के लिए आपको खाली पेट जाना पड़ेगा, ठीक है। मिनिमम 12 आवर फास्टिंग है ये जो टेस्ट है, और इसका एक उसका सेंटेंस महत्वपूर्ण है, ये निदान के लिए नहीं काम आता। तो सर क्यों कर रहे हैं? ये इसका फायदा है, इट इज नॉट ए डायग्नोस्टिक, इट इज प्रोग्नोस्टिक। मतलब आपकी जो टीबी की अभी दवा पानी चल रही है ना, तो वो ठीक तरह से आपको मतलब अच्छी तरह से उसका परिणाम आपके शरीर पर हो रहा है नहीं हो रहा है, तो उसको बोलते हैं प्रोग्नोसिस। आपकी बीमारी अभी ठीक होने वाली या अभी बेकार चल रही है, ठीक नहीं हो रही है, इसका पता सिर्फ ईएसआर का प्रमाण देखकर हम बता सकते हैं, ठीक है। तो ये लिखा है ड्यूरिंग द फॉलोअप ऑफ द एकेटी। एकेटी का मतलब होता है एंटी कॉक्स ट्रीटमेंट। जो टीबी के हम स्टेप्टोमाइसिन देते हैं, रिफाम्पिसिन देते हैं, आइसोनियाजाइड देते हैं, पाराजिनामाइड देते हैं, जो भी दवा है ना, वो देने के बाद हम बोलते हैं अभी 1 महीना का दवा हो गया, 2 महीने की होगी, अभी ये ईएसआर करवा लो। तो ईएसआर का रीडिंग देखकर हम बता सकते हैं ये दवा ठीक ठाक चल रही है, आप दवा पानी अच्छा कर रहे हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। एलर्जी ढूंढने के लिए एलर्जिक टेस्ट की जाती है, फिर मैं उसकी ज्यादा फेवरेबल नहीं हूं, क्योंकि मानो कि आपको एक 10 चीजों की एलर्जी है, तो क्या आप 10 चीजें आपकी जीवन में से कैसे निकाल सकेंगे? मानो कि आपको डस्ट की एलर्जी है, क्या आप घर में बैठे रहेंगे? ऐसा नहीं हो सकता ना भैया। तो एलर्जी के लिए हम आपको आह्वान करेंगे कि आयुर्वेद के पास आ जाइए, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, एंटी एलर्जिक के बजाय हम उस पेशेंट का प्रकृति देखकर उसकी इम्यूनिटी बढ़ाने की कोशिश करते हैं, और इम्यूनिटी, व्याधि प्रतिकार क्षमता बढ़ लिया तो कोई एलर्जी फिलर्जी नहीं रहती। एलर्जी का सामना करना है तो एक ही मेरे पास आंसर है, एक ही उत्तर है उसका, आपकी इम्यूनिटी बढ़ानी चाहिए। और बिल्कुल अच्छी तरह से हम इम्यूनिटी आयुर्वेद के द्वारा बढ़ा सकते हैं और आपकी एलर्जी चली जाएगी, ठीक है। स्टूल एग्जामिनेशन। सर खांसी यहां पर है, फेफड़े मेरे यहां पर है, और आप नीचे वाले हिस्से की बात कर रहे हैं सर, ऐसी क्या है गड़बड़ी सर? स्टूल की जांच क्यों करवा रहे हैं? मेरे को लूज मोशन नहीं है, मेरे को कॉन्स्टिपेशन नहीं है। भैया शांत, शांति हो जाइए, शांति हो जाइए। टट्टी की जांच इसलिए की जाती है कि टट्टी में हम क्या ढूंढ निकालते हैं, कभी कभी राउंड वर्म है क्या, उसकी अंडी पिल्ली है क्या, थ्रेड वर्म है क्या, विप वर्म, टेप वर्म है क्या, कुछ भी। आपके हेलमिंथ बोलते हैं, जंत बोलते हैं ना, वो जंत जब आपकी टट्टी में रहेंगे तो आपकी खांसी कौन सी भी दवा दो बिल्कुल नहीं ठीक हो जाएगी। तो आपकी पहली दवा देनी पड़ेगी जंत निकालनी। जंत के उपचार करेंगे तो आपकी खांसी चली जाएगी। हाँ, कैसे हो सकता है? अरे बिल्कुल हो सकता है भैया, इसीलिए तो ये वीडियो बना रहा हूं मैं। आपको साक्षर बनाना है ना, आरोग्य साक्षर, तो ये बना रहा हूं मैं। अब ये देखिए स्पुटम, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। थूक आती है ना, थूक नहीं, सलाइवा नहीं बोल रहा हूँ, लाल, यहाँ की लाल नहीं लेना है, सलाइवा नहीं लेना है। अंदर वाली फेफड़े से आने वाली, ब्रोंका से आने वाली, श्वास नलिका से आने वाली जो बलगम है ना, उसकी जांच करवानी पड़ती है भैया। कब करवानी पड़ती है? 2 चीजों में। एक का आपको बहुत दिन से खाती है, खांसी चल रही है, एंटीबायोटिक का इफेक्ट नहीं चल रहा है, तो आपको देखना पड़ेगा कि उसमें ऐसे कौन से जंतु है, कौन से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, और उसके ऊपर एग्जैक्टली कौन सा एंटीबायोटिक देना पड़ेगा। उसको बोलते हैं कल्चर एंड सेंसिटिविटी टेस्ट। हाँ, ये बलगम की जांच की जाती है, कल्चर एंड सेंसिटिविटी, कौन से जंतु है और उसके लिए कौन सा इलाज करवाना चाहिए, ठीक है। ये एक बात हो गया। और दूसरा बात ऐसी है कि जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, क्षय के जो जंतु है, उसकी जांच भी हम 100% ये बलगम की जांच करवाने से कर सकते हैं। माइक्रोस्कोप के नीचे हम वो जंतु देख सकते हैं भैया। वो देखने से कितना 100% स्टैंप हो गया ना, यस ये जंतु इसी के ही है। फिलहाल जब आप टीबी के लिए आपकी बलगम पुटम एग्जामिनेशन करवाएंगे, एक दिन से नहीं चलेगा, एक दिन से नहीं चलेगा। इसका डायग्नोसिस करने के लिए 3 दिन लगातार सुबह 9 बजे या 10 बजे आपको थूक स्टराइल बॉटल में लेनी पड़ेगी, लेबोरेटरी में देनी पड़ेगी, पैथोलॉजिस्ट बताएगा कि आप में यहाँ टीबी की जंतु है या नहीं है। पुटम एग्जामिनेशन ऑलवेज डन फॉर 3 डेज। एक दिन किया तो वो गलत है, 3 दिन कम से कम आपको करना पड़ेगा, ठीक है। आगे चलते हैं। ये स्पुटम की बात बता दी आपको मैंने। अभी ये मैंटॉक्स टेस्ट देखो, मैंटॉक्स है, अलग तरीके का कुछ नाम है मैंटॉक्स टेस्ट। ये बच्चों के लिए बहुत काम आते हैं। यहाँ पर है ना फोर आर्म पर या हमारे हाथ के ऊपर ना ऐसा छोटा सा एक इंजेक्शन देते हैं, हाँ, पीपीडी का केमिकल रहता है, वो यहाँ पर हमें इंजेक्शन की तरीके से सबक्यूटेनियस देते हैं, ऐसा कुछ अंदर नहीं डालते मसल के। बच्चों को जब मतलब क्या होता है कि जब 3 साल से कम उम्र की बच्चा है, हाँ, मेल या फीमेल,
तो उसको खांसी चल रही है, महीना हो गया खांसी बंद नहीं हो रही है, एंटीबायोटिक कोर्स वगैरह कर दिया, कफ सिरप ले लिया, कुछ नहीं, आयुर्वेद कर दिया, सीतोपलादी चूर्ण सब कर दिया, तो हो सकता है कि उसका एक्सरे निकालने से भी टीबी का डायग्नोसिस नहीं हो रहा है। हाँ, और उसका थूक तो नहीं निकाल सकता वो बच्चा, 1 2 3 साल का बच्चा क्या करेगा? तो उसके लिए स्पेसिफिक टेस्ट है जिसको बोलते हैं मैंटॉक्स टेस्ट। ये 3 साल से कम उम्र होने वाले लड़का लड़कियों के लिए टीबी का डायग्नोसिस करने के लिए की जाती है। ये देने के बाद क्या बोला जाता है कि 1 2 दिन के बाद आ जाओ, 1 दिन के बाद आ जाओ, इसके ऊपर जो है ना थोड़ा सा लालिमा आ जाता है। हाँ, इंजेक्शन के सबोताल एक रक्त वर्ण लाल रंग का एक टिपका आ जाता है, पैच आ जाता है, आ जाता है नहीं आ जाता, ऐसा भी हो सकता है। तो जब ये इन ड्यूरेशन होता है ना, वो ज्यादा रहता है 15 mm से ज्यादा या 15 mm, तब हम बात करते हैं अरे इसको एंटी ट्यूबरकुलोसिस की ट्रीटमेंट चालू करनी पड़ेगी। ठीक है, उससे कम है, कोई लालिमा वगैरह नहीं आया, तो बोलते कि इसकी टीबी की कोई शक्यता पॉसिबिलिटी नहीं है, छोड़ दो बात। ठीक है, तो इसको बोलते हैं मैंटॉक्स टेस्ट। ये बच्चों के ट्यूबरकुलोसिस के डायग्नोसिस के लिए की जाती है। थोड़ी थोड़ी आ रही है ना समझ में बात? अच्छा, चलते आगे। ये देखिए साइनस इमेजिंग, इसका मतलब ऐसा है कि कई लोगों को ना खांसी बुखार सर्दी जुकाम ये सब हमेशा चलता है, 12 महीने तक, साल भर चलता रहता है। तो यहाँ पर हमारे ना हड्डियां में ऐसी स्पेस रहती है भाई, ये देखिए यहाँ, ये यहाँ फ्रंटल है, यहाँ मैक्सिलरी है, तो हड्डियों के बीच वाली होने वाली जो कैविटी है ना, उसमें ये हमारी कफ जो है, विकृत कफ पैथोलॉजिकल, वो संचित हो जाता है, और वो तकलीफ को हमारे डॉक्टर बोलते हैं साइनोसाइटिस की आपको शिकायत है। तो वो साइनोसाइटिस की जांच करवाने के लिए भी यहाँ का हम एक्सरे निकाल सकते हैं, उसमें एक टिपिकल फीचर आ जाता है, तो पता चलता है कि जो खांसी चल रही है उसका मूल कारण यहाँ पर भी हो सकता है। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पर भैया अल्ट्रासोनोग्राफी ऑफ द एब्डोमेन, यहीं पर भी एक मिसअंडरस्टैंडिंग गलतफहमी रहती है। सर प्रॉब्लम चल रहा है खांसी का, प्रॉब्लम चल रहा है फेफड़े का, आप बोल रहे हैं कि पेट की जांच करवा ले, क्या है सर पेट में? अरे भैया, हमारी जो सांस चलती है ना, सीने और पेट के बीच में एक बड़ा बड़ा वाला मसल होता है, उसका नाम है डायफ्राम। डायफ्राम बोलते हैं, डायफ्राम कहाँ होता है? वो हमारी फेफड़े खत्म होने के बाद तुरंत हमारी आमाशय और ये फेफड़ा, इनके बीच में एक ऐसा पूरा का पूरा यहां से लेकर वहां तक एक मसल है, बड़े वाला मसल, उसको बोलते हैं डायफ्राम। हाँ, तो ये डायफ्राम के नीचे मानो कि एक बड़ा बड़ा ट्यूमर है, कुछ कैंसर की गांठ है, हमारी लीवर में प्रॉब्लम है, लीवर कैंसर हो गया है, तो वो क्या हो जाएगा, वो ऐसा प्रेशर देगा ना ऊपर, ये नीचे से एब्डोमेन से ऊपर प्रेशर जाएगा, प्रेशर जाएगा, तो क्या हो जाएगा, हमारे फेफड़े को तकलीफ हो जाएगी, खांसी चली चालू हो जाएगी। तो ये हमें ढूंढना है कि हमारी डायफ्राम के नीचे वाले हिस्से में कुछ कैंसर है, कुछ गांठ है, ग्रंथि है, ये सब देखना पड़ेगा। तो इसके लिए पेट की सोनोग्राफी की जाती है, ज्यादातर स्प्लीन का प्रॉब्लम, लीवर का प्रॉब्लम, ये देखने के लिए। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं। उसके बाद आती है भैया देखिए पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट। हमारी मतलब फेफड़े में अभी कितनी ताकत है, आप तो सब लोग जानते हैं कि हार्ट को देखना है, हृदय को देखना है, तो हम ईसीजी निकलवा लेंगे, ईसीजी के बाद 2D एको करते हैं, कभी कभार एंजियोग्राफी करते हैं ना, मालूम है ना सब ये चीजें। फिर इसके ये लोगों को पता नहीं होता कि फेफड़े की भी कितनी ताकत है, ये देखने के लिए कुछ एग्जामिनेशन, कुछ तपास होता है, लोगों को पता ही नहीं है। तो उसको बोलते हैं पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट। और एक कंप्यूटर को मतलब यहाँ पर एक नली जोड़ी जाती है, और आपको बोलते हैं कि सांस लो छोड़ो, छोड़ो सांस लो छोड़ो रुको, ऐसे करके वो ग्राफ निकाला जाता है ना। तो उसके द्वारा हमारी फेफड़े की ताकत कितनी है, कितनी कम हो गई है, क्या वजह है, सब मालूमात पड़ता है। उसमें कुछ ऑब्स्ट्रक्शन है या और कुछ प्रॉब्लम है, वो पल्मोनरी फंक्शन के टेस्ट के द्वारा, ये टेस्ट ज्यादातर ब्रोंकियल अस्थमा के पेशेंट को बहुत काम आती, बहुत काम आती, क्योंकि हमें जब आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट से फायदा मिल रहा है, वमन दे दिया हमने, और उसका फायदा हमें देखना है, तो ये पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट के द्वारा हम देख सकते हैं कि पहले उसकी वाइटल कैपेसिटी इतनी थी, लंग की कैपेसिटी, जिसको वाइटल कैपेसिटी बोलती है, पहला थोड़ा कम थी, बाद में वमन वगैरह दे दिया, आयुर्वेद की दवा पानी कर दी, तो उसके बाद वाइटल कैपेसिटी बढ़ गई। टाइडल वॉल्यूम ये 300 ml था, अभी टाइडल वॉल्यूम 500 ml हो गया है ना। इसी तरह ये पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट बहुत काम आती है जब हमारे
सुधार हमें देखना है, कुछ रिसर्च करना है, संशोधन करना है, लोगों को बताना है कि देखिए हमारी वुमन का यह फायदा है, हमारे आयुर्वेद ट्रीटमेंट का यह फायदा है, तो पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट के द्वारा आसानी से बता सकते हैं। उसके बाद आता है ब्रोंकोस्कोपी। स्कोपी का मतलब ये देखिए ऐसे नलिका के द्वारा अंदर झांक कर देखना। ये जो श्वास नलिका है वो देखने के लिए हम ऐसे यंत्र का इस्तेमाल करते हैं। फाइबर ऑप्टिक कुछ ऐसे नलियां होती हैं, वो अंदर डालते हैं हम, और पूरे की पूरे अंदर वाली कहाँ इन्फ्लेमेशन है, कहाँ ट्यूमर है, कैसे है, क्या है, ये कर देख सकते हैं। ज्यादातर इसका फायदा जब भी एस्पिरेशन कुछ होता है, मतलब क्या बच्चे लोग होते हैं ना, खेलते खेलते कुछ भी डाल देते हैं अंदर। हाँ, कुछ पीनट डाल देते हैं, कुछ मनी डाल देते हैं, पर्ल डाल देते हैं ना, कुछ भी चीज फॉरिन बॉडी बोलते हैं, फॉरिन बॉडी। वो जब चली जाती है हमारी सांस मार्ग में, तो वो कहां पर है उसको ढूंढ निकालने के लिए ये ज्यादातर ब्रोंकोस्कोपी करके कुछ अलग अलग तरीके के स्कोपी का इस्तेमाल किया जाता है, कि जिसके द्वारा तज्ञ डॉक्टर जो है वो अंदर झांक कर देख सकते हैं कि वो फॉरिन बॉडी कहां पर है। ठीक है, आगे चलते हैं। ये देखिए और एक टेस्ट है सीपीआर। सीपीआर का मतलब होता है सी रिएक्टिव प्रोटीन। ठीक है, तो ये जो टेस्ट है, तो जब भी न्यूमोनिया जैसी हो जाती है बीमारी, तो उसमें ये सीपीआर टेस्ट किया जाता है, क्योंकि ये जब भी कहा इन्फ्लेमेशन है उसकी वैल्यू बढ़ जाती है। हाँ, सीआरपी, सी रिएक्टिव प्रोटीन, सॉरी सीपीआर नहीं, उसका प्रोनाउंसिएशन सीआरपी है ना। ये देखिए सी रिएक्टिव प्रोटीन करके सीपीआर टेस्ट, सी रिएक्टिव प्रोटीन वैल्यू हायर देन 30 mg/L। ये क्या करता है कि दिस इज द कॉज ऑफ न्यूमोनिया। ये वैल्यू जब ये 10 mg और उसके भी नीचे है, तो हम बता सकते हैं कि ये न्यूमोनिया के द्वारा नहीं है, ये कुछ अलग भी चीज हो सकती है। ठीक है, न्यूमोनिया इसकी वजह नहीं है। ये निश्चितीकरण करने के लिए इन्फ्लेमेशन का एक मार्कर बोलते हैं। सूजन आने की वजह से ये जो सी रिएक्टिव प्रोटीन की मात्रा जो है वो ब्लड जाती है, खून की जांच है। खून आपका खून लिया जाता है और शाम को रिपोर्ट मिल जाता है आपको, सी रिएक्टिव प्रोटीन। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये पहले वाले हिस्से में मैंने आपको खांसी के लिए क्या क्या तपास कर सकते हैं इसकी बात ही बता दी। तुरंत ही मैं चालू करने वाला हूं एनीमिया के बारे में, पांडु के बारे में। इंटरेस्टिंग है भैया, आराम से सिर्फ अभी 20 मिनट्स में हम देखेंगे कि एनीमिया के लिए कौन सी जांच करवाते हैं। पहला देखिए यहां पर लिखा है कंप्लीट ब्लड काउंट, जिसको सीबीसी कहते हैं। कंप्लीट ब्लड काउंट खून की जांच है। सिर्फ आपका खून मॉर्निंग में लिया जाएगा, शाम को आपको रिपोर्ट्स मिल जाएंगे। तो उसमें हीमोग्लोबिन देखते हैं, और भी बहुत सारे उसके परिमाण होते हैं, जैसे कि एमसीवी है, आरबीसी का साइज कितना है, उसमें हीमोग्लोबिन की मात्रा कितनी, एमसीएच देखते हैं। हाँ, और उसका कॉन्सेंट्रेशन कितना है, एमसीएचसी देखते हैं। उसके आगे चलकर और थोड़ी बातें मैं आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा। उसके बाद आ जाता है कि एक रेटिकुलोसाइट काउंट, ये देखिए यहां पर। इसका भी एक देखिए ध्यान में कि ये क्या करता है। रेटिकुलोसाइट काउंट इज यूज्ड टू एस्टिमेट द डिग्री ऑफ इफेक्टिव एरिथ्रोपोएसिस। हमारी जो रक्त निर्मित की प्रक्रिया है उसकी कैसी तरह से वो प्रक्रिया चल रही है, ठीक ठाक चल रही है या नहीं चल रही है। ठीक है, तो ये देखिए यहाँ नॉर्मल काउंट कितना होता है बताया गया है, 0.5 to 2%। इन बच्चे में थोड़ा सा कम होता है, 0.5 to 3.1% होता है। जब ये काउंट लोअर होता है, मतलब कम मात्रा में होता है, तो इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब यही है कि एनीमिया का जो कारण है, जो हमारी हीमोग्लोबिन कम हो गया है, पांडु व्याधि का कारण है, उसका कारण लो आयरन लेवल, हमारे शरीर में लोह की कमी है, B12 विटामिन की कमी है, फॉलेट नाम की B12 या फॉलेट इसकी कमी है। और दूसरा एक बात हमें समझ में आती है कि बोन मैरो फेल्यूअर, क्योंकि हमारी जो रक्त निर्मित की प्रक्रिया होती है हड्डी के अंदर, हमारे शरीर के हड्डी के अंदर, जो यहाँ पर ह्यूमरस है ना, यहाँ एक बोन है, लंबा लंबा सा बोन, यहाँ हमारी थाई रीजन जो है, उसके भी एक बोन होता है, फीमर बोलते हैं। तो इसके अंदर एक क्या लिक्विड जैसा सेमी सॉलिड ऐसा एक पदार्थ होता है, उसका बोलते हैं बोन मैरो। हाँ, हड्डी के अंदर होने वाली ये बोन मैरो होती है, और ये बोन मैरो में रक्त निर्मित की प्रक्रिया होती है। इसका सामान्य ज्ञान आपको होना चाहिए। रक्त निर्मित ज्यादा से ज्यादा हमारी प्रेगनेंसी के दौरान, जब बच्चा अंदर है 9 मंथ में, तो लीवर में होती है। लोगों में एक प्रकार का मिसअंडरस्टैंडिंग है, जब जब व्यक्ति एडल्ट हो जाएगी तो ये लीवर में ज्यादा निर्मित, लीवर में ऐसे पदार्थ बनते हैं कि जिसकी मदद होती है रक्त निर्मित के लिए। फिर रक्त निर्मित कहाँ होनी है ज्यादा से ज्यादा? रेड बोन मैरो,
क्या आंसर देंगे आप? रेड बोन मैरो। ये कहां पर है बोन मैरो? वो हड्डी के अंदर है। ज्यादातर हड्डी कौन सी बताई मैंने? यहाँ वाली, हाथ वाली, ह्यूमरस, और हमारी थाई रीजन में, जो फीमर है। ठीक है, आगे चलते हैं। तो इसके द्वारा ये जो रेटिकुलोसाइट काउंट है, ये भी पता चलता है कि रक्त निर्मित की प्रक्रिया ठीक ठाक हो रही है नहीं हो रही है। इसके बाद होता है आयरन, क्योंकि रक्त निर्मित के लिए, हीमोग्लोबिन ठीक ठाक होने के लिए सबसे महत्वपूर्ण अन्न पदार्थ कौन सा है? लोह। तो ये आयरन हमारे रक्त में कितना है, उसके जो पहले वाले पदार्थ है रक्त आयरन बनाने के लिए काम आने वाले पदार्थ जिसको फेरिटिन कहते हैं, उसके साथ ये आयरन जो है लोह, वो अकेला नहीं घूमता, वो किसी प्रोटीन के साथ मिलजुल कर रक्त में संचारित होता है। तो वो कितने परसेंट बाइंड हुआ है, बाइंड होने का मतलब है। ठीक है, तो यहाँ पर नॉर्मल वैल्यूज मैंने दे दिए, स्टूडेंट्स लोग उसका स्क्रीनशॉट निकाल कर रख सकते हैं, क्योंकि सब लोगों के लिए याद करने की जरूरत नहीं है, हमारी रिपोर्ट्स में ये आ जाते हैं सब के सब, है ना। आयरन की मात्रा 60 to 170 माइक्रोग्राम्स पर लीटर हो जाता है। ठीक है, ये देखिए टोटल आयरन बाइंडिंग कैपेसिटी जो है हमारी 240 to 450 माइक्रो मिलीग्राम पर लीटर हो जाती है। ठीक है, ये देखिए आगे चलकर ये फेरिटिन कितना है तो ठीक ठाक है, और कितना हो गया तो उसका प्रॉब्लम है। ये यहां पर मैंने बता दिया है कि पेशेंट्स विथ ट्रू आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, भारतवर्ष में लोह से कमी होने वाला एनीमिया सबसे ज्यादा है। वैसे तो एनीमिया के बहुत सारे प्रकार होते हैं, बहुत सारे हैं, एक दो आपको बता देता हूं मैं, कि जैसे कि सिकल सेल एनीमिया है। सिकल सेल एनीमिया का मतलब रेड ब्लड सेल जो है ना, आरबीसी, उसका साइज नॉर्मल जैसा राउंडेड होता है वैसा नहीं होता, कुछ ऐसा होता है, विकृत होता है उसका साइज। और ये विकृत आरबीसी होने के कारण वो फट जाते हैं, फटाफट फटाफट फटते हैं, तो उसको बोलते हैं हिमोलाइटिक एनीमिया। ये एक प्रकार होता है। ये हिमोरेजिक एनीमिया होता है। बहुत सारे एनीमिया के डिफरेंट प्रकार हैं। फिर उसमें सबसे ज्यादा आपको ध्यान में देना का मतलब है कि आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया भारतवर्ष में पूरा का पूरा कॉमन है, तो आपको लोह बढ़ाने वाले पदार्थ लेने पड़ेंगे। फिर खून में हरेक के डिफरेंट डिफरेंट इन्वेस्टिगेशन करने के बाद हमें पता चलता है कि एग्जैक्ट कितनी मात्रा में हमें ये बढ़ाना चाहिए। ठीक है, यहां पर देखिए सीरम फेरिटिन कॉन्सेंट्रेशन 50 मिलीग्राम, ये जो म्यू जी बोलते हैं, पर लीटर रहता है। तो जिसमें विद रेस्टलेस लेग सिंड्रोम होता है, कई बच्चों को एनीमिया के कारण या प्रोटीन कम होने के कारण, विटामिन कम होने के कारण इतना दर्द होता है पैरों में, इतना दर्द होता है कि पूछो मत, दिन रात दर्द करता है। तो उसको बोला जाता है रेस्टलेस, अस्वस्थ होता है, लेग सिंड्रोम, बहुत बार परेशानी हो जाती है। तो उसमें ये फेरिटिन का जो कॉन्सेंट्रेशन है, इट इज लेस देन 75 म्यूजी पर लीटर। ओके, आगे चलते हैं। ये देखिए व्हाट इज टोटल आयरन बाइंडिंग कैपेसिटी इन द एनीमिया। टोटल आयरन बाइंडिंग कैपेसिटी टेस्ट मेजर्स द बॉडीज एबिलिटी टू अटैच इटसेल्फ टू द आयरन एंड ट्रांसपोर्ट इट। जब भी लोह को संक्रमित करना है, पूरे रक्त के द्वारा संचारित करके बोन मैरो में जाना होगा, तो बाइंड होना जरूरत है, वो खुलेआम नहीं घूम पाता। तो ये ट्रांसफरिन टेस्ट जो है इज वेरी सिमिलर। इफ यू हैव द आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, तो योर आयरन लेवल विल बी लो, बट ये टोटल आयरन बाइंडिंग कैपेसिटी जो है विल बी हाई। ये देखिए थोड़े थोड़े फर्क होते हैं उसमें। हाई टोटल आयरन बाइंडिंग कैपेसिटी मींस यू हैव द लो लेवल ऑफ द आयरन। लोह कम हो जाने से क्या हो जाता है, जो भी है ना उसको पकड़ लेता है प्रोटीन, ज्यादा से ज्यादा पकड़ने की कोशिश करता है। ये मेरे पास 5 ही अभी आयरन के मॉलिक्यूल्स है, तो उसको भगा के ले जाओ बोन मैरो में। तो उसके लिए बाइंडिंग कैपेसिटी बढ़ जाएगी। फिर बाइंडिंग कैपेसिटी बढ़ती, इसका ही मतलब ये हो गया कि आपके आयरन के मॉलिक्यूल्स, लोह के मॉलिक्यूल्स जो भी अपेक्षित है उससे तुलनात्मक कम है। तो ये इनडायरेक्ट कंक्लूजन है। ठीक है, आगे चलते हैं। पेरीफेरल ब्लड स्मीयर, जब हम एक पट्टी बनाते हैं, जब खून लेते हैं ना डॉक्टर लोग, तो ये रक्त जो है, खून जो है, एक स्लाइड के कांच की पट्टी लेते हैं और उसके ऊपर स्प्रेड करवाते हैं, थीन लेयर बना लेते हैं। तो जो थीन लेयर रक्त का बना लेते हैं खून का कांच की पट्टी के ऊपर, उसको बोलते हैं पेरीफेरल ब्लड स्मीयर, पीबीएस। और जब माइक्रोस्कोप के नीचे स्टेनिंग करने के बाद देखते हैं, तो हमें पता चलता है कि आरबीसी कैसे दिखते हैं, उसका साइज कितना है, उसमें रंगित द्रव्य, लाल लाल कलर कितना है, रेड कलर, ये सब मालूमात पड़ता है। तो ये साइज के बारे में चर्चा करते तो उसको बोलते हैं साइटिक।
और जब अंदर वाला लाल रंग देखते तो उसको बोलते हैं क्रोमिक। क्रोम का मतलब होता है कलर। तो जब भी साइज भी नॉर्मल है, नॉर्मोसाइटिक और नॉर्मोक्रोमिक है, यहां देखिए, यहां पहले वाला मॉर्फोलॉजी बोलते हैं ना, कैसे दिखता है माइक्रोस्कोप के नीचे, आरबीसी कैसे दिख रहे हैं। तो हीमोग्लोबिन तो कम है, हीमोग्लोबिन काउंट कम है, रेड ब्लड सेल काउंट कम है, फिलहाल वो आकार उनका ठीक ठाक लग रहा है, उसके अंदर होने वाला जो रंगीत कलर है वो भी ठीक ठाक लग रहा है। तो क्या कारण है, क्यों कम हो गई हीमोग्लोबिन? तो इसकी वजह ये देखिए, हीमोलाइटिक एनीमिया। जैसे मैंने बोला था ना आपको कि सिकल सेल एनीमिया, आरबीसी का आकार विकृत होने के कारण फट जाते फटाफटा, तो उसको बोलते हैं हिमोलाइटिक। लाइटिस का मतलब होता है खून की पूरे का पूरा डिस्ट्रक्शन हो जाना। और एक होता है हिमोरेजिक, रोड एक्सीडेंट हो गया और इतना खून निकल गया, इतना खून निकल गया कि पूछो मत, उसको बॉटल चढ़ानी पड़ती है, तो उसको बोलते हैं हिमोरेजिक एनीमिया। तो इसमें क्या हो जाता है कि नॉर्मोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक मॉर्फोलॉजी होती है। अप्लास्टिक एनीमिया, हमारी बोन मैरो उसका संप हो गया, बंद कर देखा, स्ट्राइक हो गया, बोन मैरो काम नहीं कर रही है, तो उसको बोलते हैं अप्लास्टिक एनीमिया। ठीक है, उसमें भी मॉर्फोलॉजी क्या मिलेगी आपको, नॉर्मोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक। ठीक है, आगे देखिए यहां पर, ये अभी देखिए इसमें क्या है, माइक्रोसाइटिक, आकार कम हुआ है, फिर जो रंगित लाल द्रव्य है वो ठीक ठाक है। तो इसका मतलब होता है कि इन्फेक्शन, जंतु संसर्ग, कुछ बैक्टीरिया का अटैक हो गया और उसी की वजह से वो आरबीसी जो है ना वो छोटे छोटे साइज के वाले हो गए। तो सिर्फ मॉर्फोलॉजी देखकर, पेशेंट तो हमारे सामने नहीं है, फिलहाल हम अनुमान लगा सकते हैं, अंदाजा लगा सकते हैं। ऐसी खास बात है ना, ये देखिए आगे चलते हैं। जब उसका आकार भी कम है माइक्रोसाइटिक और उसमें रंगित लाल रंग भी कमी है, तो उसको बोल देंगे आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया। ये पक्का डायग्नोसिस हो गया हमारा, माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक आरबीसी का हमें नेचर का पता चल गया। ठीक है, आगे चलते हैं। अभी यहां पर क्या है देखिए, मैक्रोसाइटिक, आकार बढ़ा हुआ है, फिर अंदर वाला रंगित द्रव्य ठीक ठाक है। तो आकार बढ़ गया है, तो इसका मतलब है B12 नाम की जो जीवन सत्व है, विटामिन है, और फॉलिक एसिड, इसकी कमी की वजह से आपको एनीमिया है। सिर्फ आकार बढ़ गया, ये उसका कलर ठीक ठाक है। ठीक है, उसके आगे चलते हैं। आकार बढ़ गया और अंदर वाला कलर भी फेंट हो गया, तो उसका मतलब है डेफिशिएंसी ऑफ B12 भी है, डेफिशिएंसी ऑफ फॉलिक एसिड भी है, कमी है, और लोह की भी कमी हो गई, तीनों द्रव्य कम है। तो उसका आकार आरबीसी कैसे दिखाएंगे माइक्रोस्कोप के नीचे, मैक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक दिखाएंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। ये देखिए सीरम क्रिएटिनिन, वस्तुतः क्रिएटिनिन शब्द ज्यादा से हमारी गुर्दे की शिकायत के लिए है, किडनी वाला प्रॉब्लम। सर एनीमिया की बात कर रहे, किडनी की बात कर रहे, क्या बात कर रहे सर आप? अरे भैया, एनीमिया का संबंध गुर्दे से है, एनीमिया का संबंध किडनी से है, भूलना मत। तो इसलिए आपकी किडनी कार्य ठीक ठाक कर रही है नहीं कर रही है, ये देखना पड़ता है कभी कभार। क्योंकि नॉर्मली हम तो दे रहे हैं आपको ऑर्ट्रिन की टैबलेट दे रहे हैं, है ना, आयुर्वेद का लोहा सव दे रहे हैं, आयुर्वेद का नवायस चूर्ण दे रहे हैं, आयुर्वेद का मंडूर भस्म दे रहे हैं, आयुर्वेद का लोह चूर्ण लोह भस्म दे रहे हैं, सुवर्ण भस्म दे रहे हैं। आपका हिमोग्लोबिन नहीं बढ़ रहा है, आपका आरबीसी नहीं बढ़ रहा है, क्या प्रॉब्लम है भैया? तो देखना पड़ता है कि आपकी किडनी काम अच्छी कर रही नहीं कर रही है। क्योंकि किडनी में एक एरिथ्रोपोएटिन नाम का एक हार्मोन होता है, जो हार्मोन हमारी जो बोन मैरो है ना, जहां पर ये रक्त निर्मित का फैक्ट्री चल रही है, उस फैक्ट्री का ये रॉ मटेरियल है। रक्त निर्मित की जो फैक्ट्री है बोन मैरो के अंदर, उस फैक्ट्री का जो कच्चा माल बोलते हैं ना, रॉ मटेरियल, वो ये है एरिथ्रोपोएटिन। ये मिलने के बाद ही उसका कारखाना चालू रहेगा। तो ये किडनी देती है, गुर्दे का सप्लाई होता है वहां पर, वो नहीं हो जाएगा तो ये तकलीफ हो जाएगी, हीमोग्लोबिन की प्रॉब्लम। आगे चलते हैं। इसी तरह कुछ अलग ऑर्गन्स होते हैं, उसका संबंध भी रक्त निर्मित से होता है, बिल्कुल होता है। यहाँ पर होने वाली एक थायराइड नाम की एक ग्लैंड है, क्या बोलते हैं, थायराइड। बहुत जन ने सुना होगा, सर मेरे को थायराइड की शिकायत है। तो अभी का अभी एक बात तुरंत, आपके नजदीक वाले कोई फ्रेंड्स हैं, आपके नजदीक वाले कोई रिश्तेदार है जिसको गुर्दे की शिकायत है, क्रॉनिक रीनल फेल्यूर, सीकेडी बोलते हैं, क्रॉनिक किडनी डिसीज, जिसको थायरोटॉक्सिकोसिस है, जिसको मिक्सिडीमा है ना, सर हमारे थायराइड की प्रॉब्लम, थायराइड की टैबलेट चल रही है,
तो जिन लोगों की किडनी की प्रॉब्लम है, जिन लोगों की थायराइड की प्रॉब्लम है, उनको पूछो आपका हीमोग्लोबिन कितना है, उनको पूछो उनके आरबीसी कितने हैं, तो बिल्कुल बताएंगे सर हमारा थोड़ा सा एनीमिया रहता है, हमारा हीमोग्लोबिन कमी रहता है सर। तो इस वीडियो के द्वारा आपको पता चला होगा कि सिर्फ ये आपको आयरन आयरन करके नहीं चलेगा, आपको ये बाकी का भी जरूरत पड़ने पर, ऐसा नहीं है कि पहले हफ्ते में पहले महीने में हम सब करते हैं। जब एक 2-4 महीने के बाद भी हमारी एक्सपेक्टेशन अपेक्षा की तरह आपका हीमोग्लोबिन नहीं बढ़ रहा है और बाद में फिर कम हो रहा है, आरबीसी बढ़ नहीं रहे हैं, बढ़ते हैं तो फिर कम हो जाते हैं, बार बार आपको एनीमिया के लिए हमारे पास आना पड़ता है, तो हम देखते हैं कि क्या क्यों नहीं ठीक हो रहा है ये पेशेंट। तो इसके लिए सब मालूमात करनी पड़ती है, इन्वेस्टिगेशन करनी पड़ती है, उसका फायदा ही मिलेगा आपको, उसमें कोई हमें आपको तकलीफ देने की इच्छा नहीं होती। क्योंकि एक बहुत सारी गलतफहमी है लोगों के मन में, डॉक्टर लोगों ने कुछ बता दिया, इन्वेस्टिगेशन कुछ ये तपास करके लाओ कि वो बोलते चलो हमें कुछ गड़बड़ी है इस डॉक्टर में, इसको अक्ल ही नहीं है, कुछ समझ में नहीं आता, उसको स्टेथोस्कोप लगा के कुछ पता ही नहीं चलता। अरे ऐसा नहीं होता भैया, जब भी बीमारी जब ज्यादा क्रॉनिक हो जाती है, बार बार वो उबड़ के कुछ प्रॉब्लम्स आ जाते हैं, तभी हमें इन्वेस्टिगेशन करना पड़ता है। क्यों हम आप लोगों को परेशानी करेंगे, क्यों हम आप लोगों को खर्चा ज्यादा करवाएंगे, नहीं करवाते, बिल्कुल नहीं। डॉक्टर लोग ऐसे ठीक ठाक काम करते हैं हमेशा। अभी आपको मालूम है, मेरे को पता है ना कि सर ये इतने महंगे होते सर, 350 रुपए लगते, 500 रुपए लगते, कुल मिलाकर से आपने लिख दिया 1000 रुपए हमारे खर्च हो जाएंगे। मेरे को पता है, मेरे को पता है। मैं बोलता हूँ कि हर एक की अपनी अपनी क्या बोलते हैं ना कि इकोनॉमी कैसी होती है ना, कुछ लोगों का उत्पन्न कितना है क्या है अपने अपने पर निर्भर रहता है। तो मैं विनंती करता हूँ, जब आप डॉक्टर लोगों के पास जाते हैं और वो बोलते हैं करने की जरूरत है, मतलब जरूरत है, तो आप प्राइवेट में नहीं कर सकते तो सरकारी दवाखाने में चले जा सकते हैं, उधर ये फ्री में हो जाता है, सब टेस्ट करवा सकते हैं आप बिल्कुल। फिर जो करवाना है तो वो करवाना है, ऐसा नहीं है कि हम बोल रहे हैं कि प्राइवेट ये लिखी हुई लैब में जाइए, नहीं, आप बिल्कुल सरकारी अस्पताल में जाइए, वहां पर ये ठीक ठाक करवा लेंगे और बाद को रिपोर्ट हमें दिखाइए, बस बात खत्म। इतनी सीधी सी बात है। आपको खर्चे में डालकर डॉक्टर को क्या फायदा मिलेगा? डॉक्टर का हर दम हर वक्त ये कोशिश होती है कि ज्यादा से ज्यादा अच्छा डायग्नोसिस हो जाए और तुरंत आपको लाभ मिल जाए, उसकी आपकी जो शिकायत है वो तुरंत कम हो जाए। ठीक है, ये बात आती है खून के बारे में, हीमोग्लोबिन कम है, एनीमिया है, तो उसका संबंध यहाँ थायराइड से भी। ठीक है, तो क्योंकि थायराइड की जब कमी होती है, जैसे यहाँ पर बोला ना, मैं गुर्दे कुछ रॉ मटेरियल सप्लाई करता है हमारी बोन मैरो के लिए, कारखाना है, फैक्ट्री है हमारी बोन मैरो हड्डियों के अंदर, रक्त निर्मित की प्रक्रिया चल रही है, तो वो ठीक ठाक होने के लिए थायराइड की हार्मोन की भी जरूरत होती है। जब थायराइड हार्मोन की कमी है, हाइपोथायरॉयडिज्म है, मिक्सिडिमा है, तो सिर्फ एनीमिया के टैबलेट लेके कुछ फायदा नहीं मिलेगा, आपको कैप्सूल ऑर्ट्रिन लेके कुछ फायदा नहीं मिलेगा। जो भी ओरिजिनल जहां पर प्रॉब्लम है वहां दुरुस्त करना पड़ेगा। गुर्दे की शिकायत है तो किडनी को ठीक ठाक करना पड़ेगा, जब जब भी किडनी ठीक ठाक रहेगी तो आपका हीमोग्लोबिन अपने आप ठीक ठाक हो जाएगा। कोई आयरन वगैरह वगैरह की जरूरत नहीं है, आयरन तो सप्लीमेंट है। जैसे आपकी थायराइड की प्रॉब्लम है, थायराइड ठीक ठाक होएगा, अपने आप हीमोग्लोबिन बढ़ने की संभावना है। ठीक है, आगे चलते हैं। ये देखिए, अलग टेस्ट होती है, उसके द्वारा उसको बोलते हैं कोएगुलेशन टेस्ट, है ना, मतलब हमारा खून जब बाहर निकलेगा तो या अंदर भी है, तो जब उसका ब्लीडिंग चालू हो जाता है तो कितने, मतलब उसको ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है ना, रक्त थोपने के लिए, क्लॉटिंग के लिए कुछ प्रॉब्लम है, तो ज्यादा जो खून है वो बहता रहेगा, स्टॉप नहीं हो जाएगा, अंदर चल रहा है बॉडी के अंदर, तो स्टॉप ना होने के प्रॉब्लम बढ़ जाएंगे। खून एक बार आप एक तरफ से कुछ लोहे की गोली आयरन की टैबलेट ले रहे हैं, इंजेक्शन ले रहे हैं, और अंदर वाला खून बहता ही रहा है, बहता ही चला रहा है, तो कैसा टिक होगा आपका एनीमिया? नहीं होगा, हीमोग्लोबिन कम ही रहेगा। तो वो देखने के लिए, मतलब आपके क्लॉटिंग जो प्रोसेस है, रक्त फूकने वाली जो प्रक्रिया है, उसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है ना, ये देखने के लिए प्रोथ्रोम्बिन टाइम की एक टेस्ट होती है। प्रोथ्रोम्बिन टाइम बोलते हैं उसको, ये एक प्रकार का क्लॉटिंग फैक्टर होता है, उसके द्वारा हमारा जो अननेसेसरी जो विकृत तरीके का रक्तस्राव हो रहा है वो थोपा जा सकता है। क्लॉटिंग फैक्टर ठीक ठाक होने की कारण हमारा रक्तस्राव ज्यादा नहीं हो जाएगा। ठीक है, उसको थोपने के लिए इस फैक्टर की जरूरत होती है, वो कम है तो आपको लगेगा, आपको दुरुस्त करना पड़ेगा, उसके लिए अलग ट्रीटमेंट लेनी पड़ेगी, तभी आपका हीमोग्लोबिन ठीक ठाक हो सकता है। आगे चलते हैं। ये लीवर फंक्शन टेस्ट है, जैसे मैंने कहा
कि अलग अलग कुछ अवयव जो है उनके ऊपर भी ये आपका एनीमिया की कंडीशन मौजूद, जैसे कि आप देखिए लिवर फंक्शन टेस्ट, इस करने के लिए भी फास्टिंग की जरूरत है, 12 आवर फास्टिंग की बहुत ही जरूरत होती है। ठीक है, तो ये जो होते हैं ना, ये लीवर खराब होने की वजह से एनीमिया हो सकता है। लीवर खराब होने की वजह से आपका हीमोग्लोबिन कम हो सकता है, आपका आरबीसी काउंट कम हो सकता है, क्योंकि लीवर के द्वारा भी ये एरिथ्रोपोएटिन नाम का हार्मोन सिक्रेट किया जाता है। उसके साथ साथ विटामिन के जो क्लॉटिंग के लिए नेसेसरी है, उसकी निर्मित लीवर करता है। B12 विटामिन का स्टोरेज वहां पर होता है, आयरन का स्टोरेज भी वहां पर होता है। तो ये सब जो जरूरत है रक्त निर्मित के लिए, जो पदार्थ, उसका निर्मित, उसका स्टोरेज, उसका विनियोग, ये सब लीवर की। लीवर में रक्त निर्मित नहीं हो रही है, वो प्रेगनेंसी के दौरान होती है, बाद में रेड बोन मैरो में होती है। फिलहाल वो रक्त निर्मित की प्रक्रिया ठीक ठाक होने के लिए जो पदार्थ लगते हैं उसका निर्माण करता ये लीवर है। लीवर तो सबसे बड़ी फैक्ट्री है हमारे शरीर में, बिगेस्ट फैक्ट्री। तो लीवर मतलब उसमें कुछ भी, लीवर सिरोसिस है, आप मद्यपान करते हैं, अल्कोहलिक पेशेंट है, तो उसमें हमेशा हीमोग्लोबिन की लेवल कम रहेगी, क्योंकि उसका लीवर खराब हो गया। आपको हेपेटाइटिस ए जॉन्डिस हो गया, हेपेटाइटिस बी हो गया, सीरम जॉन्डिस, तो भी आपका खून मतलब मात्रा, खून की मात्रा, हीमोग्लोबिन आरबीसी काउंट कम रहेगा। इसके लिए हम लीवर फंक्शन टेस्ट करवाते हैं, लीवर काम अच्छी तरह से कर रहा है या नहीं कर रहा है। आगे चलते हैं, हीमोलाइसिस प्रोफाइल। अगेन वही बात है, रक्तस्राव जब ज्यादा बढ़ जाता है, द प्रोफाइल कंटेन्स द हिपेटोग्लोबिन, लैक्टेट एलडीएच और इनडायरेक्ट बिलिरुबिन। तो इसके द्वारा हमें पता चलता है कि जब भी ये एलडीएच बढ़ जाएगा, जब भी ये अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन बढ़ गया है, तो इसका मतलब है कि आपका क्लॉटिंग प्रोसेस जो है, रक्त थोपने वाली प्रक्रिया आपके शरीर में होने वाली है, वैसी नहीं हो रही है। तो ज्यादा ब्लीडिंग अंदर चला रहेगा और आपका आयरन टैबलेट का, आयरन इंजेक्शन का फायदा आपको नहीं मिलेगा, जब तक ये अंदर वाली जो प्रॉब्लम है रक्तस्राव की वो ठीक ठाक नहीं होती है। ठीक है, वो जानने के लिए हम ये टेस्ट करवाते हैं। उसके बाद ये तो मैंने पहले आपको बता दिया था कि मैक्रोसाइटोसिस का मतलब होता है B12 नाम की विटामिन की कमी है। तो B12 खून में से हम जांच करवा सकते हैं कि B12 की मात्रा कितनी है। अभी तो कॉमन हो गया है, सब लोगों को विटामिन डी, B12 ये जांच करवाते हैं। तो B12 से हमें पता चलता है कि कितनी कमी है। और जब हम बीप्लेक्स फोर्ट नाम की एक टैबलेट होती है, बीप्लेक्स फोर्ट आप लिख कर रख सकते हैं, वो आप हर रोज कम से कम एक टैबलेट लेनी है आपको, इसके भी आपको एक विटामिन B12 अच्छी मात्रा में मिल जाएगा। ये होता है कि हीमोग्लोबिन एरिथ्रोपोएसिस, अलग वाली एक महंगी जांच है। उसके द्वारा हमें हीमोग्लोबिन के अलग अलग प्रकार के जो हीमोग्लोबिन होते हैं, जैसे यहां पर देखिए आप HbA, मतलब हीमोग्लोबिन जो एडल्ट व्यक्ति में होता है, प्रौढ़ व्यक्ति में, इसको बोलते हैं हीमोग्लोबिन ए। उसके साथ साथ HbA2 भी एक होता है, और HbF का मतलब होता है फीटल हीमोग्लोबिन। तो ऐसी कुछ बीमारियां हैं जैसे कि ये थैलेसेमिया। थैलेसेमिया एक रक्त की विकृति है जहां पर ज्यादा रक्त कण का नाश होता है। तो रक्त कण का नाश क्यों होता है? तो उसको हीमोग्लोबिन जो है वो नॉर्मल तरीके से, नॉर्मल प्रमाण में, नॉर्मल मात्रा में और नॉर्मल प्रकार का नहीं होता। फिटल हीमोग्लोबिन एडल्ट में होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एचबीएफ तो वो एडल्ट व्यक्ति में, प्रौढ़ व्यक्ति में एचबीएफ की मात्रा ज्यादा मिलेगी आपको, और इसके द्वारा हमें पता चलेगा कि इसको थैलेसेमिया जैसी विकृति या डिसीज हो सकता है, और जो हीमो मतलब एनीमिया का एक प्रमुख कारण भी आपको मालूम है। ठीक है, आगे चलते हैं। यहां पर बताया गया है कि एक सोनोग्राफी करनी है, पेट की सोनोग्राफी। तो इससे भी हमें स्प्लीन का साइज, जैसे लीवर एक राइट दाहिने बाजू में हमारे शरीर में एक जो रिब्स है उसके नीचे लीवर है, और बाएं बाजू में स्प्लीन होती है। ये स्प्लीन क्या है सर? स्प्लीन को प्लीहा बोला जाता है, लीवर को यकृत बोला जाता है। तो स्प्लीन ये बढ़ रही है, उसका साइज जो है वो बढ़ जाता है। तो स्प्लीन का साइज क्यों बढ़ जाता है? आरबीसीज का डिस्ट्रक्शन, मतलब आरबीसी रक्त कण का विनाश होने के बाद वहां वहां पर वो मतलब उसका डिस्ट्रक्शन जो है वो स्प्लीन में होता है। हम उसके एक तरीके से ग्रेवयार्ड बोल सकते हैं, जहां पर स्मशान भूमि है। किसकी है स्मशान भूमि? ये प्लीहा स्प्लीन में किसकी स्मशान भूमि है? आरबीसी, रेड ब्लड सेल। तो जब हमें पता चलता है कि अरे ये पूरा का पूरा हाउसफुल हो गया, पूरे की पूरी स्मशान भूमि भर गई है,
क्यों बढ़ गई है? इतना आरबीसी का मृत हो रहे हैं, मर मर रहे हैं, रक्त कण पेशी का मृत हो रहा है, डेड हो रहे हैं। तो इससे पता चलता है कि हमें कुछ ना कुछ हीमोग्लोबिन जो है वो कम होने वाला है, एनीमिया निर्माण होने वाला है, क्योंकि आरबीसी का ब्रेकेज चल रहा है। किससे पता चला? हमें स्प्लीन देखने के बाद। तो स्प्लीन की भी जांच सोनोग्राफी के द्वारा की जाती है। और ये वाला है लास्ट वाला, बोन मैरो एनालिसिस, सबसे लास्ट वाली जो टेस्ट की जाती है। ये बहुत रेयरली की जाती है, बहुत रेयर, इतना कॉमन नहीं है वो टेस्ट करने के लिए। फिलहाल इससे द्वारा रक्त का कैंसर हमें पता होता है। बहुत सीरियस है ये घटना। तो आखिर में बोन मैरो की, जहां पर रक्त निर्मित की प्रक्रिया हमेशा होती है सब व्यक्ति में, उधर की जांच की जाती है कि उधर कुछ एबनॉर्मल सेल्स है क्या, ज्यादा मात्रा में सेल्स बन रहे क्या, प्रीमैच्योर सेल्स बन रहे क्या। उसके द्वारा हम ल्यूकेमिया का डायग्नोसिस हमेशा किया जाता है। और बहुत सारे प्रकार के जो कैंसर के प्रकार होते हैं, रक्त के कैंसर के, उसका मालूमात ये बोन मैरो एनालिसिस करने के बाद ही हमें पता चलता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज की ये 1 घंटे की चर्चा में डॉक्टर देशपांडे ने बहुत आसान तरीके से क्लिनिकल एग्जामिनेशन के साथ साथ खांसी की बीमारी है या एनीमिया की बीमारी है, तो कौन सी प्रकार की इन्वेस्टिगेशन की जाती है, इन्वेस्टिगेशन तपास किए जाते हैं, इसकी सरल भाषा में आपको चर्चा आपके साथ की है। आपको अच्छा लगता होगा तो जरूर आप ये वीडियो लाइक शेयर कर दीजिए। और मेरे प्यारे दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब करने की कृपा करें कि जिसके द्वारा ये अच्छे अच्छे वीडियो आपको देखने के लिए जरूर हमेशा मिलते रहेंगे। धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहे और खुश रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।